कोरोनामुळे मागील दोन वर्षापासून मुस्लिम भाविकांना हज यात्रेसाठी जाता आले नव्हते परंतु आता सौदी अरेबियाने परवानगी दिल्याने यावर्षी भारतातून भाविक हज यात्रेसाठी उपजिल्हा रविवारी हज लसीकरण करण्यात आले मुस्लिम समाजात हज यात्रेला अनन्य साधारण महत्व आहे त्यामुळे देशभरातून मोठ्या संख्येने मुस्लिम बांधव हज यात्रेसाठी हज कमिटी तर्फे नंबर लावतात मागील दोन वर्षांपासून कोरोनाच्या प्रादुर्भावामुळे आणि कडक निर्भ बंदामुळे हज यात्रा बंद होती यावर्षी सौदी अरेबिया शासनाने परवानगी दिल्याने भाविकांनी हज यात्रेसाठी नंबर लावले होते बुलढाणा जिल्ह्यातून यावर्षी एकशे पेक्षा जास्त भाविक हज यात्रेसाठी जाणार आहेत हज यात्रेच्या पूर्वतयारीनिमित्त हज कमिटीच्या वतीने भाविकांना इन्फ्लुएन्झा सहा पोलिओ आणि इतर असे तीन लस देण्यात आले ही लसीकरण मोहीम शहरातील उपजिल्हा रुग्णालयात राबविण्यात आली यात रविवारी सत्तर भाविकांना लस देण्यात आली असून उर्वरित भाविकांना तेरा जून रोजी बुलढाणा येथे लसीकरण करण्यात येणार असल्याची माहिती हिदमते हुजाज कमिटीचे प्रशिक्षक यांनी दिली बुलढ़ाना डिस्ट्रिक्ट से अलहमदुल्ला इस साल 130 लोगों का नंबर लगा आ, है 130 सौ तीस आज ही इन जा रहे हैं यहाँ से जिसमें अभी खम्बो सिविल हॉस्पिटल में आज वैक्सीनेशन का प्रोग्राम रखा गया था इसके अंदर अभी तकरीबन यहाँ पे 70 उजाज यहाँ पे आए जिसमें टूर ऑपरेटर्स भी है और हज कमेटी की भी है अलहमद और दूसरा वैक्सीन जो है अलमदिल्ला वो बुल्ढाना के अंदर होगा तेरह तारीख को वहाँ पे भी उजहाज पहुँचे और उजाज जो है अभी अलमदिल्ला अठारह तारीख से अठारह जून से तीन जुलाई का शेड्यूल है मुंबई का तो यहाँ के जो उजराज है इनशाला वो अठारह तारीख से तीन जुलाई के बीच में इनका शेड्यूल आएंगा इन शारीख़ अभी आई नहीं इनकी तो उसके अंदर ये हजराज जाएंगे यहाँ से ये जद्दा जाएंगे जद्दा से हज करने के बाद में मदीना जाएंगे और इन इनकी मदीना से वापसी होंगी अलहमद इस इस साल इनका इस इस तरह से प्रोग्राम है हज कमेटी का डॉक्टर वकार मेडिकल ऑफिसर उस्टर, सिविल हॉस्पिटल खामगांव आज यहाँ पर हर हाँ यादव के लिए वैक्सीनेशन प्रोग्राम रखा गया था इसमें अपन तीन वैक्सीन लगाते जो आज के जाने वाले लोग रहते हैं उनको एक तो जो मैनेजर को इन्फेक्शन ना होना चाहिए इसके लिए मैनेजर वैक्सीन लगाते दूसरा पोलियो वैक्सीन लगाते और जो साठ साल के ऊपर के लोग हैं उनको इन्फ्लुएंस वैक्सीन देते तो अभी यहाँ प्रोग्राम शुरू हुआ दस बजे शुरू हुआ वैदिक दीक्षा का डॉक्टर नहीं छापेसर के सुपरविजन में अभी प्रोग्राम शुरू है तकरीबन फिफ्टी फोर का वैक्सीनेशन हो गया अभी तक बाकी प्रोसेस हमें बता ठीक है धन्यवाद महेंद्र मिश्रा विदर्भ न्यूज़ से